सर आपके एसी को उतार कर सर्विस करना पड़ेगा, ऐसे यह ठीक नहीं होगा। आपका एसी टेक्नीशियन भी कभी ना कभी ये बात ज़रूर बोल सकता है और इसका रीज़न ये है कि सबसे पहले हम एसी के ब्लोअर को खोलकर बाहर निकाल लेते हैं और कूलिंग कोयल को एक साइड से खोलकर उठा लेते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि फोम के टुकड़े जो एसी के अंदर लगे होते हैं वह गल कर पीछे वाले ट्रे में इस प्रकार फंस चुके हैं कि पानी को आगे आने से रोकते हैं। ऐसी सिचुएशन में आप 8-10 बाल्टी पानी का पूरी गंगा जमुना का पानी भी अगर एसी के अंदर मार दोगे तो वह नहीं सही होने वाला। इसका एक ही सोल्यूशन है कि एसी को उतारकर इसके एक एक पार्ट को खोलकर कोने कोने से साफ किया जाए। इस सर्विस को करने में टेक्नीशियन की ज्यादा मेहनत लगती है तो इसके सर्विस चार्ज भी काफी ज्यादा होते हैं।